जदि मेडिसिन खाइला परे भी काश बंद हेउनी गला हेवी लागुची एवं चेस्ट जाम रहुची तेबे आपण एका नुहंती। वेदर चेंज हेबा परे बहुत लोकन को एही स्टबन कफ एंड कोल्ड भली समस्या होई थाए एवं केवल सिरप खाइबा द्वारा यह कंप्लीट क्लियर होई न थाए। आजिर वीडियो रे मु आपन को 7 डे कफ कोल्ड रिसेट प्लान सिखाइबी। ताहा भी एक हर्बल काढ़ा एवं सिंपल रूटीन सहित जहा थ्रोट को सूद करि थाए, म्यूकस को लूज करि थाए एवं बॉडी को भीतरु रिसेट करिबारे हेल्प करि थाए। जदि आपण चाहउचंती आपण को कफ एंड कोल्ड भली समस्या मूलरु शेष हेउ तबे वीडियो को शेष जाय निहाती देखंतु। बंधुगण बहुत जनक सहित एमिति होई थाए कि प्रथमे सेमान को ठंडा होई जाय एवं तापरे काश स्टार्ट होई जाय। सेति पय आपण मेडिसिन रो सेवन करंती एवं अल्प आराम भी पांती। हेले 7 रु 10 दिन पर्यंत ठंडा काश भली समस्या सेमिति लागि रही थाए। राति रे काश बढ़ी जाय, सकाळु उठिले गळा हेवी लागे एवं छाती रे चिपचिपा कफ सब बेले जाम होई रुहे। एमिति हेले लोक भाबी थांती एहा बोध हुए वेदर चेंज रो इफेक्ट बा बॉडी वीकनेस। तापरे लोक बारंबार मेडिसिन एवं कफ सिरप बदलाइबाकू लागंती। हेले असली प्रॉब्लम एहा अटे कि इन्फेक्शन रो इफेक्ट एवं म्यूकस रो जाम बॉडी रे रही जाय एवं जेते पर्यंत ताहाको प्रॉपर उपाय रे क्लियर करिवे नाही सेते पर्यंत आपन को बारंबार काश एवं ठंडा भली समस्या भोगिबाकू पड़ी थाए। एबे बुझंतु ठंडा काश भली समस्या काहे की हुए। बंधुगण जेबे वेदर चेंज होई थाए तेबे थ्रोट एवं चेस्ट भितरे म्यूकस बा कफ अधिक उत्पन्न हुए। एही कफ केबे पतला होई थाए तो केबे गाढ़ा एवं चिपचिपा होई थाए। जेबे म्यूकस गाढ़ा होई जाए तेबे शरीर ताहाकू बाहर को काढी पारे नाही। सेति पय छाती रे कफ जाम रुहे एवं गला हेवी फील करे। मॉडर्न साइंस एहाकू कहि थाए पोस्ट इन्फेक्शन म्यूकस एवं एयरवे इरिटेशन। आयुर्वेद एहाकू कहि थाए जेबे कफ जाम होई जाए एवं बात एयरवे को इरिटेट करे तेबे स्टबन कफ बनी जाए। सेति पय केवल सिरप बा स्टीम नेबा द्वारा टेम्पोरारी रिलीफ मिलता है, किंतु जेते पर्यंत म्यूकस को लूज न करा जाए, थ्रोट रो इन्फ्लेमेशन शांत न हुए एवं बॉडी रो बैलेंस स्टेबल न हुए सेते पर्यंत ठंडा काश संपूर्ण भावे क्लियर हुए नहीं। एही लॉजिक उपरे बेस्ड अटे आजिरो हमर एही 7 डे कफ कोल्ड रिसेट प्लान जेउथिरे हर्बल काढ़ा एवं सिंपल रूटीन द्वारा थ्रोट सूद हुए, म्यूकस धीरे धीरे क्लियर हुए एवं बॉडी को भीतरु रिसेट करिबारे सहायता मिलता है। एही 7 डे कफ कोल्ड रिसेट प्लान पई कोनसी हेवी मेडिसिन, सिरप बा एक्सपेंसिव प्रोडक्ट रा आवश्यकता पड़िबो नाही। केवल आवश्यकता पड़िबो 4 रु 5 घरोई इंग्रेडिएंट्स जहा थ्रोट को सूद करे, चेस्ट जाम को लूज करे एवं कफ एंड कोल्ड को रूट रु क्लियर करिबारे हेल्प करे। एथिपय आपन को प्रथम सामग्री रा आवश्यकता पड़िबो ताहाटे गोटे छोट खंड जस्टी मधु बा मुलेठी। जस्टी मधु थ्रोट पई नेचुरल हिलर अटे। यह इरिटेशन को कम करि थाए, ड्राई कफ को सूद करि थाए एवं गला को भीतरु कोटिंग प्लस कंफर्ट देई थाए। द्वितीय सामग्री आपन को एथिपय आवश्यक 5 रु 7 टी तुलसी पत्र। तुलसी इम्यूनिटी को सपोर्ट करि थाए एवं कफ एंड कोल्ड जर्म्स एग्नेस्ट लढिबारे बॉडी को हेल्प करि थाए। सेथिपय ठंडा काशरे तुलसी रो यूज सबुठ अधिक ट्रस्टेड माना जाए। तृतीय सामग्री आपन को एथिपय आवश्यक हाफ इंच लंबर गोटे क्रस्ट अदा बा जिंजर। अदा चेस्ट रो चिपचिपा म्यूकस को लूज करि थाए, एहरो वार्मिंग इफेक्ट कफ को मेल्ट करिबारे सहायता करि थाए, फଳରେ कफ धीरे धीरे कम होई थाए। चतुर्थ सामग्री आपन को एथिपय आवश्यक 3 रु 4 टी क्रस्ट गोलमरीच बा ब्लैक पेपर। गोलमरीच एयरवेज को ओपन करिबारे सहायता करि थाए एवं म्यूकस को भांगी थाए। सेथिपय एहा बन नाक एवं चेस्ट जाम रे बहुत यूजफुल अटे। पंचम एवं शेष सामग्री आपन को एथिपय आवश्यक 1 चमच महू बा हनी। महू थ्रोट को सूद करि थाए, कफ को रिलैक्स करी काम करि थाए एवं टेस्ट को बेटर बनै थाए। हेले एहिटारे मने रखिबे 1 वर्ष रु छोट पिलां को आदो महू देबे नाही। बंधुगण एही काडर सेवन कफ को दबेई न थाए बरं म्यूकस को क्लियर करी बॉडी को नेचुरली रिकवर करिबारे सहायता करि थाए। एबे जानि नियंतु एही काडा को आपण केमिति बनेबे जेउटारे अधिकांश लोक गोटे छोटिया भूल करि दियंती फଳରେ रिजल्ट वीक हो जाए। याको बनिया पई एक पात्र गैस उपरे बसांतु एवं सेथिरे 1.5 कप पानी ढालंतु। जेबे पानी अल्प गरम होई जिवो तेबे आपण सेथिरे गोटे छोट खंड जस्टी मधु को अल्प क्रस्ट करी पकई दियंतु। तापरे आपण सेथिरे 5 रु 7 टी तुलसी पत्र पकांतु। तापरे आपण एथिरे हाफ इंच लंबर गोटे छोट खंड अदा को अल्प क्रस्ट करी पकई दियंतु। शेषरे आपण एथिरे 3 रु 4 टी गोलमरीच को अल्प क्रस्ट करी पकई दियंतु। एबे एहाकू मीडियम फ्लेम रे 8 रु 10 मिनिट पर्यंत बॉईल करंतु। एहाकू सेते पर्यंत बॉईल करंतु जेमिति 1.5 कप पानी फुटी फुटी 1 कप रही जिवो। जेमिति
जेमिति एही समस्त हर्ब्स रो एक्टिव पार्ट एही पानी मध्य को आसी जिवो। तापरे गैस बंद कर दियंतु एवं एहाको ढांकी 1 ରୁ 2 मिनिट पर्यंत ठंडा हबा पई छाडी दियंतु। तापरे आपण एहाको छाणी नियंतु। एबे आपण एथिरे 1 चमच महू मिसांतु एवं भलो भाबे मिक्स कर दियंतु। एबे आपणकर हर्बल काढ़ा बनी प्रस्तुत। एहिटारे गोटे कथा ध्यान रखिबे, हाई फ्लेम रे एहाको बॉयल करिवे नाही, एहाको धीरे धीरे मीडियम फ्लेम रे बॉयल करिवे, तेबे जाई एही काढ़ा प्रॉपर्ली काम करिथाय। बंधुगण एही 7 डे कफ कोल्ड रिसेट प्लान को फॉलो करिवार ठीक टाइम सेतिकी इंपोर्टेंट अटे जेतिकी एही काढ़ा इंपोर्टेंट अटे। राति रे सोइबार 30 ରୁ 40 मिनिट पूर्वरो एहार सेवन करिबा बेस्ट टाइम होइथाय। हेले जदि आपणकर कफ अधिक अछि तेबे सकाळु खाली पेट रे मध्ये आपण एहार सेवन करि परिबे। दुईटी मध्यरो गोटे टाइम चूज करंतु एवं प्रतिदिन सेम टाइम रे एहार सेवन करंतु। कोनोसी गैप बिना कंटिन्यू 7 दिन पर्यंत आपण एहार सेवन करंतु। हेई पारे 2 ରୁ 3 दिन भितरे आपनको एथुरु रिलीफ मिलि जाय पारे। तथापि 7 दिन पर्यंत आपण एहाको कंप्लीट करंतु। प्रतिदिन 1 कप एही काढ़ार सेवन यथेष्ट अटे। हेले सिवियर कफ रे डाक्टरक परामर्श परे आपण एहाको 2 टाइम सेवन करि परिबे। एही काढ़ार सेवन परे तुरंत ठंडा पानी रे सेवन करंतु नाही। राति रे बहुत अधिक ठंडा बा हेवी खाद्य एवॉइड करंतु एवं एसी बा डायरेक्ट फैन रे तुरंत बसंतु नाही। एही प्लान कफ को दबई न थाए बरं कफ को धीरे धीरे क्लियर करी बॉडी को नॉर्मल रिदम को आनी थाए। एबे जानि नियंतु एही 7 डे कफ कोल्ड रिसेट प्लान द्वारा आपण को केमिति एवं केबे चेंजेस फील हेबो। प्रथम 1 ରୁ 2 दिन भितरे गळा अल्प सुध हेबो, कासर फ्रिक्वेंसी अल्प कम होई जिवो, चेस्ट जाम धीरे धीरे लूज फील हेबो एवं राति रे कासरु अल्प आराम मिलिबो। एही स्टेज रे बॉडी म्यूकस को मूव करिबा स्टार्ट करि दिए। 3 ରୁ 4 दिन भितरे सकाळु उठिले गळार हेवीनेस कम लागिबो, कफ काढिया पई कास अधिक प्रोडक्टिव होई पारे जहा एक भलो सिग्नल होई थाए। नाक एवं चेस्ट रे ब्लॉक कम फील हेबो एवं एनर्जी अल्प बेटर लागिबो, अर्थात आपनक शरीर जाम को क्लियर करिबा मोड रे पकई दिए। 5 ରୁ 7 दिन भितरे कास संपूर्ण भाबे कम होई जिवो, चेस्ट लाइटर फील करिबो, गळार इरिटेशन शेष हेबो एवं राति रे भलो निद मध्य आसीबो। एहिटारे बॉडी नॉर्मल रिदम को पुणी फेरी थाए। बंधुगण एहा कोनोसी ओवरनाइट मैजिक नुहे, एहा बॉडी को स्टेप बाय स्टेप रिसेट करिवार प्रोसेस अटे। सेथिपाई कंसिस्टेंसी इक्वल टू रिजल्ट। जदि आपण चाहती एही काढार रिजल्ट आहुरी फास्ट मिलु तेबे एही गुटे सिंपल बूस्टर स्टेप को ट्राई करि परिबे। सेथिपाई राति रे सोइबा पूर्वरु 5 मिनिट पई हर्बल स्टीम नियंतु। सेथिपाई एक बेला गरम पानी रे 5 ରୁ 7 टी तुलसी पत्र, 1 चामच अदा बटा एवं 1 चामच जुआनी पकांतु। एबे एही पानी रे मुंड रे भलो भाबे गामुछा घोड़ेई स्टीम नियंतु। 5 मिनिट पर्यंत नाक एवं गळा रे इनहेल करंतु। एथिरु तुरंत आपनक एयरवेज ओपन होई जाय, म्यूकस लूज होई जाय एवं काढ़ार इफेक्ट आहुरी बेटर काम करि थाए। बंधुगण मने रखंतु काढ़ा शरीर भितरु काम करि थाए एवं स्टीम बाहरु उभय मिसी रिकवरी को फास्ट करि दिए। बंधुगण एही 7 डे प्लान रे जदि आपण 2 ରୁ 3 टी सिंपल जिनिस आपनक डाइट रे ऐड करि देबे तेबे कफ कोल्ड रो रिकवरी आहुरी अधिक स्मूथ होई जाय। सेथिपाई राति रे केबे केबे हळदी मिश्रित क्षीर रो सेवन करंतु। एहा थ्रोट को सूद करि थाए, इन्फ्लेमेशन को काम करि थाए एवं निद भी बेटर आसी थाए। द्वितीय रे गरमा गरम सूप बा डाली पानी रो सेवन करंतु। एहा बॉडी को वार्म प्लस हाइड्रेट रखि थाए, म्यूकस को पतला करिबारे हेल्प करि थाए, डाइजेशन लाइट रहि थाए एवं रिकवरी फास्ट मिलि थाए। शेषरे विटामिन सी युक्त फ्रूट्स जेमिति के आमला एवं ऑरेंज आदि रो सेवन करंतु। एहा इम्यूनिटी को सपोर्ट करि थाए एवं शरीर को इन्फेक्शन सह लड़िबारे सहायता करि थाए। हेले सर्वदा मने रखंतु 7 दिन पर्यंत ठंडा पानी, कोल्ड ड्रिंक्स, आइसक्रीम बा बहुत अधिक ठंडा जिनिस, राति रे हेवी एवं ऑयली फूड एवॉइड करंतु। एहा व्यतीत एही 7 डे कफ कोल्ड रिसेट प्लान को फॉलो करिबा समय रे एही छोट छोट कथा रे ध्यान रखंतु। प्रथमतः महू को गरम काढ़ा रे मिसांतु नाही, सर्वदा काढ़ा अल्प ठंडा हला परे आपण सेथिरे महू मिसांतु। द्वितीय रे जस्टी मधु अधिक क्वांटिटी रे प्रयोग करंतु नाही। गोटे छोट खंड जस्टी मधु बा आधा चामच मुलेठी पाउडर आपनको पई यथेष्ट अटे। एहा छडा जदि आपनको हाई फीवर, चेस्ट पेन बा निश्वास नेबारे असुविधा हेउची तेबे डॉक्टरक सह परामर्श करिबा जरूरी अटे। प्रेग्नेंट लेडीज, बीपी एवं सुगर पेशेंट जस्टी मधुर प्रयोग पूर्व डाक्तरक परामर्श निहाती नियंतु। एही रेमेडी सपोर्टिव अटे, सेथिपाई प्रेस्क्राइब्ड मेडिसिन केबे भी बंद करंतु नाही। बंधुगण सर्वदा मने रखंतु नेचुरल रेमेडी रो काम बॉडी को सपोर्ट करिबा होई थाए, इमरजेंसी ट्रीटमेंट रो रिप्लेस नुहे। सबुठ बड़ भूल लोक करिथांती कि रिलीफ मिलिबा परे एही प्लान को डिस्कंटिन्यू करिबा। 2 ରୁ 3 दिन एहर सेवन परे जेबे गळा अल्प रिलैक्स लागि थाए तेबे लोक एही काढ़ार सेवन बंद करि दियंती। तापरे ठंडा पानी, आइसक्रीम एवं लेट नाइट पर्यंत चाहिबा स्टार्ट करि दियंती। फलरे भितरर म्यूकस संपूर्ण भाबे क्लीन होई पारे नाही एवं 4 ରୁ 5 दिन परे पूर्णी कास स्टार्ट होई जाय।
फल किछि लोक कहितांती मो कफ स्टबन अटे हेले मन रखंतु भाई आपनको कफ स्टबन नुहे बरं रूटीन अधा रही जाइछि सेति पई मु कहिबी एहार सेवन परे आपनको जेते भी भलो लागू तथापि आपण एहाको 7 दिन जाय निहाती कंटिन्यू करंतु तेबे जाय बॉडी प्रॉपर रिसेट होई परिबो। देखंतु बंधुगण थंडा काश कोनोसी बड़ रोग नुहे हेले जेबे एहा बढ़ी जाय तेबे प्रतिदिनर काम डिस्टर्ब हुए निद खराब हुए गला कर्कश लागि रुहे एवं एनर्जी लो होई जाय सेति पई एही 7 डे कफ कोल्ड रिसेट प्लान को सिंपल हर्बल काढ़ा प्लस रूटीन सहित ऑनेस्टली फॉलो करंतु एवं शरीर को चांस दियंतु भीतरु ठीक हेबा पई। जदि आपण बा आपणको घरे केही भी बारंबार काश गला इरिटेशन बा चेस्ट जाम पई चिंतित तेबे एही वीडियो को सेमानक सह निहाती शेयर करंतु एवं कमेंट रे लेखंतु आपणको काश भली समस्या केते दिनरु हेउछि मु आपणको प्रॉब्लम हिसाब रे नेक्स्ट वीडियो बनेया पई चेष्टा करिबी। वीडियोटी यूजफुल लागिथिले गोटे लाइक निहाती करंतु एवं एमिति प्रकार नेचुरल सेफ हेल्थ टिप्स पई जानिबा कथा YouTube चैनल को सब्सक्राइब करंतु। तेबे बंधुगण आज पई एतिकी पुणी देखा हबो को नूतन सुंदर अध्याय सह धन्यवाद।